आज हम आपको बताने आए हैं आपकी सबसे बड़ी समस्या के बारे में। जी हाँ, आज हम आपको बताने वाले हैं आपको रात में सोते समय होने वाली एक बड़ी समस्या के बारे में, और इस समस्या का नाम है खर्राटे, जिसकी वजह से आपके पार्टनर भी नहीं सो पाते हैं। और ये खर्राटे इतनी तेज लेते हैं कई लोग, तो आपकी भी नींद खराब हो ही जाती होगी। तो चलिए बताते हैं आपको खर्राटे की समस्या को दूर करने के कुछ ऐसे उपाय जिनसे आप कुछ समय के बाद ही खर्राटों से छुटकारा पा सकते हैं। दर्शकों, बता दें कि खर्राटों की समस्या एक ऐसी बड़ी समस्या है जिसमें खर्राटे लेने वाले को तो पता ही नहीं होता है कि वे खर्राटे ले रहे हैं, लेकिन जो लोग उनके आसपास सो रहे होते हैं वे काफी परेशान हो जाते हैं। पूरे दिन की थकावट के बाद रात को बिस्तर पर लेटते ही नींद आ जाना तो हर किसी का सपना होता है, लेकिन ऐसे में अगर देखा जाए आपका पार्टनर तेज तेज खर्राटे ले रहा हो तो आप अपनी नींद को खो ही बैठते हैं। और इस सपने को तोड़ने की गुस्ताखी अगर आपका लाइफ पार्टनर डेली करता है तो आप इन खर्राटों को हमारे इन घरेलू उपायों को करके छुटकारा दिला सकते हैं। जी हाँ, रसोई में मौजूद ऐसी कई चीजें हैं जो आपकी इस परेशानी से छुटकारा दिला देंगी। यदि आप सोने से पहले पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंदें डालकर गरारे करें तो ऐसा करने से नाक के छिद्रों की सूजन कम हो जाएगी और सांस लेने में आपको आसानी होगी। आप चाहें तो नाक के पास पुदीने का तेल लगाकर भी सो सकते हैं। वहीं बात करें जैतून का तेल, तो जैतून का तेल खाने और बालों के साथ साथ आपकी समस्या को भी दूर कर देता है। जैतून के तेल में मौजूद होते हैं ऐसे तत्व जो सांस लेने में आपकी परेशानी को दूर कर देते हैं। यदि रात को सोने से पहले शहद के साथ इसका सेवन किया जाए तो वाकई में काफी कारगर होता है। वहीं आपको ये भी बता दें कि घी भी काफी फायदेमंद होता है। घी को खर्राटे रोकने के लिए भी उपयोग किया जाता है। जी हाँ, घी खर्राटों को रोकने के लिए कारगर उपायों में से एक माना गया है और ये सभी के किचन में मौजूद ही होता है। इसलिए बेहतर है कि आप घी को अपने खर्राटों की परेशानियों को दूर करने के लिए भी यूज करें। यदि आप रात को सोने से पहले घी को गुनगुना सा गर्म कर लें और ड्रॉपर की सहायता से इसकी 1-2 बूंद को नाक में डालें। यदि आप ऐसा रोज करते हैं तो आपके खर्राटों में राहत मिलेगी और ये सबसे आसान उपाय भी है। नाक बंद हो जाने के कारण भी खर्राटे आने पर आप पानी में टी ट्री ऑयल की कुछ बूंदें डालकर 10 मिनट के लिए स्टीम ले सकते हैं। इससे नाक खुल जाएगी। और रोज सोने से पहले गुनगुने पानी में इलायची या फिर इसका पाउडर मिलाकर पिएं तो ऐसा करने से आपकी खर्राटे की समस्या दूर हो जाएगी। तो दर्शकों, देखा आपने कि कैसे खर्राटों को दूर करने के लिए आप इन घरेलू उपायों का उपयोग कर सकते हैं। यदि आप भी अपनी समस्या से निजात पाना चाहते हैं तो आप इन घरेलू उपायों को अपना सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। अगली बार हम फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए क्यूरेंट हेल्थ डेस्क से प्रांशु की रिपोर्ट।